सर्दियों की खांसी का बेहतरीन इलाज आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में, जिसके लिए हमें चाहिए अदरक का जूस, शहद, काली मिर्च का पाउडर, अजवाइन का पाउडर और काला नमक। सबसे पहले हम अदरक और शहद को मिक्स करेंगे। यहाँ पर अदरक का जूस और शहद इक्वल क्वांटिटी में होगा। अजवाइन का पाउडर 2 चुटकी, काली मिर्च का पाउडर 1 टेबल स्पून। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें शामिल करेंगे काला नमक 2 चुटकी। इसको मिक्स करेंगे और तैयार है हमारा होममेड मैजिकल सिरप।